बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बनाने जा रहे हैं चीज़ी पॉपकॉर्न। ये बनाने के लिए हमें चाहिए पॉपकॉर्न्स, नमक, चीज़ पाउडर और तलने के लिए ऑयल। ये तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें थोड़े से पॉपकॉर्न डाल देंगे। 3 से 4 टेबल स्पून आप तेल ले लीजिए, ज़्यादा नहीं। ये मैंने आधे पॉपकॉर्न इसमें डाल दिए हैं। अब मैं इसे ढक दूँगी। ढक्कन को हमेशा थोड़ा सा खुला रखिए ताकि हीट इसकी बाहर निकलती रहे। अब हमारे पॉपकॉर्न तलना शुरू हो चुके हैं। ये लीजिए हमारे पॉपकॉर्न तैयार हैं। अब मैं इसमें नमक और चीज़ पाउडर पूरा डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी। चीज़ का जायका बहुत ही पॉपकॉर्न के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। वैसे भी चीज़ सबकी फेवरेट होती है। अब मैं इसे डिश आउट करूँगी। और ये लीजिए हमारे पॉपकॉर्न्स तैयार हैं। चीज़ी पॉपकॉर्न्स तैयार हैं। वीडियो देखने का शुक्रिया। जज़ाकल्लाह।